ਲਗਾਈ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਪੁੱਤ ਗਾਹ ਹੋਇਆ। ਪੁੱਤ ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਪੂ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਕਹਿੰਦਾ ਆਹ ਕੌਣ ਹੈ? ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਚਾਚੇ ਦਾ ਪੁੱਤ, ਮੇਰਾ ਭਰਾ, ਆਖਿਆ ਨੂੰ ਜਾਨ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਨੇ, ਕਰ ਦਈਏ ਹਵਾਲੇ। ਪੁੱਤ ਨੇ ਹਿੱਕ ਤੇ ਹੱਥ ਮਾਰ ਕੇ ਆਖਿਆ ਬਾਪੂ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਾਣ ਨੇ, ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਾਂਗੇ। ਮਰ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰੱਬ ਜਾਣੇ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜਾਣੇ ਕੀ ਭਾਣਾ ਵਰਤਦਾ। ਫਿਰ ਦੋ ਪਿਓ ਪੁੱਤ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੇਣ ਲਈ। ਘਰ ਵਿੱਚ ਨੱਥੇ ਚੌਧਰੀ ਦਾ ਭਾਣਜਾ ਆਇਆ, ਪੁੱਤ ਤੂੰ ਜਾ, ਅਸੀਂ ਮਨ ਬਣਾ ਲਿਆ। ਤੇ ਭਾਣਜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮਾਮਾ ਪਰਾਇਆ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਈ, ਅਸੀਂ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਂ ਕਿ ਨਾਨਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਘਿਓ ਮੱਖਣ ਖਾਵਾਂਗੇ। ਉਹ ਮਾਮਾ ਮੈਨੂੰ ਪਰਾਇਆ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਤਿੰਨ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਏ। ਇੱਕ ਘਰ ਵਿੱਚ ਸੀਰੀ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕੰਮ ਕਾਰ ਵਾਸਤੇ, ਪੱਠੇ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। ਉਹਨੂੰ ਤਿੰਨਾਂ ਨੇ ਸਲਾਹ ਕਰਕੇ ਆਖਿਆ ਵੀ ਭਾਗਾ ਵਾਲਿਆ, ਹੁਣ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਜਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਸਾਡਾ ਸਾਥ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਸੀ। ਉਹ ਸੀਰੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਉਹ ਸਰਦਾਰਾ, ਔਖੇ ਸਮੇਂ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਲੈ ਕੇ ਛਕਦਾ ਰਿਹਾ, ਆਪਣਾ ਪਰਿਵਾਰ ਪਾਲਦਾ ਰਿਹਾ, ਅੱਜ ਜੇ ਤੇਰੇ ਤੇ ਬਿਪਤਾ ਬਣੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਭੱਜ ਜਾਵਾਂ, ਇਹ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਚਾਰ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਉਸ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਦੇ ਲਈ, ਭਾਈ ਮਹਤਾਬ ਸਿੰਘ ਮੀਰਾ ਕੋਟੀਏ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਲਈ, ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰਿਓ ਚਾਰ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਹੋਈਆਂ। ਬਾਬਾ ਮੋਤੀ ਰਾਮ ਮਹਿਰਾ, ਬਾਬਾ ਮੋਤੀ ਰਾਮ ਮਹਿਰੇ ਦੀ ਮਾਤਾ, ਉਹਦੀ ਘਰਵਾਲੀ ਤੇ 7 ਸਾਲ ਦਾ ਮਾਸੂਮ ਬੱਚਾ, ਅੱਜ ਗਹਿਣੇ ਘਰਵਾਲੀ ਨੇ ਦੇ ਕੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਮੌਤ ਖਰੀਦ ਲਈ ਬਾਬੇ ਮੋਤੀ ਰਾਮ ਮਹਿਰੇ। ਕੌਣ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਕੋਈ ਕਰ ਸਕਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ? ਛਪਾਈਆਂ ਨੂੰ ਰਿਸ਼ਵਤ ਦਿੱਤੀ, ਆਖਿਆ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਦੁੱਧ ਪਿਆਉਣਾ ਹੈ। ਛਪਾਈ ਮੰਨ ਗਏ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਦਿਨ ਇਹ ਹਨ ਇੰਨੇ ਦਿਨ ਤੂੰ ਦੁੱਧ ਪਿਆ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਸਾਡੀ ਸ਼ਰਤ ਹੈ ਪਿਛਲੇ ਬੰਨੇ ਥਾਣੀ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਸਾਧਨ ਪੌੜੀ ਲਾ ਕੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੂੰ ਪਿਛਲੇ ਬੰਨੇ ਥਾਣੀ ਜਾ ਕੇ ਦੁੱਧ ਪਿਆ ਸਕਦਾ, ਅੱਗੋਂ ਦੀ ਤੈਨੂੰ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਕਿ ਪਕੜੇ ਗਏ ਸਾਡਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵੀ ਕੁੱਲ ਵਿੱਚ ਪੀੜਿਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਉਹ ਬਾਬਾ ਮੋਤੀ ਰਾਮ ਮਹਿਰੇ ਨੇ ਘਰੋਂ ਗਹਿਣੇ ਦੇ ਕੇ ਤੇ ਮੌਤ ਖਰੀਦੀ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰਿਓ, ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ, ਆਪਣੀ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਮੌਤ ਪਾਈ। ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਦੁੱਧ ਪਿਆਇਆ, ਯਾਰਾਂ ਪੋਹ ਦੀ ਪੇਸ਼ੀ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ, ਵੱਡਾ ਸਾਰਾ ਗੇਟ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਛੋਟੀ ਜੀ ਇੱਕ ਬਾਰੀ ਖੋਲ੍ਹ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਹਮਣੇ ਸੂਬੇ ਸਰਹੰਦ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਸਿਰ ਝੁਕਾ ਕੇ ਲੰਘਣਗੇ ਤੇ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਰ ਝੁਕ ਜਾਵੇਗਾ। ਪਤਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਮਿਰਚਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਬੋਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਡੋਲੇ ਤੇ ਡੋਲਣਾ ਇਹਨਾਂ ਹੁਣ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਛੇਤੀ ਦੇਣੇ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਉਣਾ ਸੂਬੇ ਸਰਹੰਦ ਨੂੰ। ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਹੋ ਕੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੇ ਗੱਜ ਕੇ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਈ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸੂਬਾ ਸੜਬਲ ਕੋਲੇ ਹੋ ਗਿਆ, ਓਏ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਓ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਓ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਝੁੱਕ ਕੇ ਸਲਾਮ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਇਹ ਸਿਰ ਕੱਟ ਸਕਦਾ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਸਿਰ ਝੁੱਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਝੁਕੇਗਾ ਗੁਰੂ ਪਿਤਾ ਦੇ ਅੱਗੇ ਤੇ ਜਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਅੱਗੇ। ਸਾਡੇ ਸਿਰ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰਿਓ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਝੁਕਾਈ ਫਿਰਦੇ, ਅਸੀਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਝੁਕਾਈ ਫਿਰਦੇ। ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸਿਰ ਕੱਢੇ ਜਾਣਗੇ ਪਰ ਇਹ ਝੁਕਣਗੇ ਨਹੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਅੱਗੇ। 11-12 ਉਹਦੀਆਂ ਪੇਸ਼ੀਆਂ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਲਾਲਚ ਦਿੱਤੇ ਗਏ, ਧਮਕਾਇਆ ਗਿਆ, ਡਰਾਇਆ ਗਿਆ, ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਓ ਨਹੀਂ ਮੰਨੋਗੇ ਨਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬੋਟੀਆਂ ਬੋਟੀਆਂ ਕਰਕੇ ਪੰਛੀਆਂ ਨੂੰ ਪਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਕੁੱਤਿਆਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਆਖਿਆ ਨਿਸ਼ਬਦ ਹੋ ਕੇ ਐਸਾ ਕਰ ਸੂਬਾ ਸਰਹੰਦ। ਯਾਦ ਰੱਖੀ ਇੱਕ ਗੱਲ, ਸਾਡੇ ਖੂਨ ਦੀਆਂ ਕਤਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕੀੜੀਆਂ ਜਿੰਨਾ ਧਰਤੀ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਠਾਹ ਨੂੰ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਓਨੇ ਡੂੰਘੀਆਂ ਖਾਲਸੇ ਦੀਆਂ ਨੀਹਾਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਓਨੇ ਡੂੰਘੀਆਂ ਖਾਲਸੇ ਦੀਆਂ ਨੀਹਾਂ ਭਰੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀਆਂ। ਰਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅਸਥਾਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਨਾ ਇੱਕ ਸਮੇਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਭਾਰੀ ਰਾਜਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਤਰ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਮੇਲਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਰਵਾਲ ਸਾਹਿਬ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਉੱਥੇ ਭਾਰੀ ਰਾਜਿਆਂ ਨੂੰ ਵਚਨ ਕੀਤੇ ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕੋ ਖੰਡੇ ਬਾਟੇ ਦਾ, ਸਿੱਖ ਬਣੋ, ਖੰਡੇ ਦੇ ਧਾਰਨੀ ਬਣੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਅਸੀਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ
छकन वाले खालसे नूं दे देना है। जिहड़ा कोई अमृत छक लेवेगा खालसा सज जाएगा, असीं सारा कुछ खालसे की झोली विच पा देना है, तुहाडा हो जाएगा सारा। उत्थे प्रिंसीपल गंगा सिंह जी दीआं चंद सत्रां मैनूं याद आईआं, कहिंदे रवाल सर ते आण खड़े सब राजे बाई धार दे, कलगियां वाले सतगुरु सब नूं ए ललकार दे, देखो देखो फतेह नुसरत मैं देयांगा निश्चय धार के, ते लागे माता जीतो जी खड़े सन, सतगुरु सारा कुछ ही तुसीं खालसे नूं दे दित्ता ते मेरे पुत की करनगे। ते गुरु गोबिंद सिंह महाराज ने वचन किए सन, साहबे कमाल ने आख्या जीता जब पंथक महल बनेगा नीह दे विच तरन, जिहड़ा पंथक महल बनना है ना उन्हां दे नीहां दे विच इन्हां दीआं हड्डियां लगनियां ने, उन्हां दे चूने की जगह ते इन्हां दी मिज लगनी है, इन्हां दा खून लगना है जीता, इन्हां ने पंथ दीआं नीहां पक्कियां करन वास्ते पंथ दीआं नीहां विच तरना है। अज पंथक महल उसर रहा है प्यारिओ, लालच डरावे दिते गए, याद रखी सूबा सरंग, साडे खून के कतरिया नूं मास दीआं गोटियां नूं जिन्हें उच्चे आसमान विच पंछी लैके जाणगे खालसे दे एड़े एड़े उच्चे निशान साहिब भुलणगे, याद रखी एक गल प्यारिओ। कहिंदे सूबे सरहंद दा मन पिघल जांदा है, इतिहासकार लिखदे ने खरियां खरियां साहिबजादियां दे कोलों सुण के ना सूबे सरहंद दा मन पिघल गया, आख्या इन्हां साहिबजादियां नूं बच्चिआं इह बच्चे ने इन्हां नूं छड्ड दिओ। पर उत्थे सुचा आनंद दीवान जिहड़ा सी जिहनूं असीं झूठा आनंद कह के दुरकारदे हां, इतिहास दे विच इक कौड़ा मल जी होए ने उहनूं इतिहास मिठा मल कह के सत्कारदा है, क्योंकि उस कौड़े मल ने सिखां दी मदद कीती समें समें दे नाल, जदों कानू आण दीआं छंभां दे विच सिंघां नूं रैण बसेरे करने पै, उह मिठे मल ने उह कौड़े मल ने गुरमुख प्यारे मदद कीती। इतिहास गुरसिख प्यारे गुर इतिहास उस कौड़े मल नूं मिठा मल मैं कह के सत्कारदा है, ते सुचे आनंद दा केवल नाम ही सुचा आनंद है, इतिहास नूं झूठा आनंद कह के दुरकारदा है। सुचे आनंद ने आख्या साहिब मेरी बेनती सुन, सप्प नूं मारना उहदे बच्चिआं नूं पालना उहदे बच्चिआं नूं दुध पिआउणा इह किधर दी नीति है, इह वी सप्प दे बच्चे ने ते वड्डे हो के सपोलीए बणनगे, इस तरह फिर तेनू डंग मारनगे। ठीक है जे बच्चे ने ना छड़ दिने, कहिंदे कचहरी तों बाद तीन दुकानां लाईआं गईआं, एक मठियाई दी एक खिडौणिआं दी ते एक शस्त्रां दी दुकान लाई गई, तीन दुकानां लाईआं गईआं। सुचा आनंद नहीं सी चाहुंदा कि इह साहिबजादे जिहड़े ने छड़ दित्ते जाण, आ कहिंदे ने बापू गांधी ने चरखी घुमाई ते आजादी आई। प्यारिओ बापू गांधी की चरखी घुमाउण दे नाल आजादी नहीं आ गई, इत्थे सीस लगे ने, इत्थे सूरबीरां ने फांसियां दे रस्से चुम्मे ने, फिर किते जाके ये देश आजाद हुंदा है। वो इतिहासकार लिखदा कहिंदा गांधी वांग नहीं चरखे चलाए असां, वो असीं चरखड़ियां दे उपर चढ़े होए आ, असीं वो घड़े नहीं जिहड़े चढ़ाव विच खर जाणे, असीं उबलदीआं देगां दे विच रले होए आ। जिस स्कूल विच सीस दी फीस लगदी उस स्कूल विच असीं पढ़े होए आ, वो कंघे वांग चलवा के ताने अपना भारत वर्ष दे सिर विच अड़े होए आ। ऊधम सिंह सराबे ते भगत सिंह ने सिरे बन के मौत व्याई, इत्थे ये दात शहीदां दे खून दी ए, चरखे नाल नहीं आजादी आई, इत्थे चरखे नाल नहीं आजादी आई। अग ते ध्यान दो, एक ने मूर्ख ने फेसबुक ते पाया कि बाबा गुरबख्श सिंह खालसा जिहड़ा भाई गुरबख्श सिंह खालसा है 14 नवंबर तो भुख हड़ताल ते बैठा है, ये ओले ओले किते अपने ढिड नूं आसरा दिंदा होना है। ओ प्यारिओ चरबी ढल रही है भाई गुरबख्श सिंह खालसे की, अपने परिवार की लड़ाई नहीं लड़ रहा, अपने बच्चों की खातर लड़ाई नहीं लड़ रहा, वो पंथ की लड़ाई लड़ रहा। मैं उन मूर्ख नूं लेके भेजा, ओए तैनू दर्शन सिंह फेरू मान दे इतिहास का पता नहीं है, तू कहते शहीद दर्शन सिंह फेरू मान का इतिहास पढ़िया हुंदा, सिखां का इतिहास पढ़िया हुंदा, कहते तू
आनंदपुर साहब के भुखड़ भाणे सिंघां का इतिहास पढ़िया हुंदा ते मूर्खा तू आ गल ना लिख दो जिहड़ी साडे हिरदे नूं मिन के लै गई। भुखड़ भाणा ते बैठदे सी पंजाबी सूबे की खातर, पर थोड़े समय में अन्ने हजारे वांगू वह भुखड़ भाणा तोड़ देंदे सन। शहीद दर्शन सिंह फेरू मां ने आख्या मैं दसांगा अरदास की हुंदी है। अरदास की धन श्री गुरु ग्रंथ साहब महाराज के चरणों में, आख्या जिन्ना चर ये मंगा नहीं मनिया जांदियां उन्ना चर मैं अपनी भुखड़ ताल नहीं तोड़ांगा। उहदी चरबी ढलदी जा रही सी, उहदी मासूम बच्ची लागे आके कहिंदी पापा तुहाडी सेहत दिनों दिन विगड़दी जांदी है, पिता जी कुछ ना कुछ खा लो, असीं किहदे आसरे ते रहांगियां। शहीद दर्शन सिंह फेरू मां ने अपनी धी नूं दिलासा दित्ता, बच्चीए मैं साहिबे कमाल गुरु गोबिंद सिंह दा सिख हां, जिहदे वचन ने हमु मर्द बायद शिवद सुखनवर ना शिकमे डिगर दर देहाने डिगर, जो मूँह तो मैं कह रहा मेरे हिरदे विच होना चाहिए है। मैं केवल इत्थे लोक विखावे लई भुखड़ धारते नहीं बैठा, पंथ का दर्द हिरदे विच रख के बैठा है। 78 दिन लगभग वो गुरमुख प्यारा शहीद दर्शन सिंह फेरू मान गुरमुख प्यारे प्रशादे तो बिना जिंदा रहा, ते मरते दम तक शहीद हुंदिया तक उन्हें अन्न का दाणा मुंह विच नहीं पाया। ते होना इसे तरह ही है, जे सिख पंथ दियां अज भी मंगा ना मनिया गईयां वो की मंग रहा है कि जेड़े सिंह सजा भुगत चुके ने जेलां दे विच उन्हां नूं छड दिओ, उहदी मंग इह होई है। पंथ ने बड़ा नाल साथ दिता है। मैं गुरु ग्रंथ साहब की हजूरी में तुहाडे नाल एक वचन साझा करना चाहुंदा। 9 अक्टूबर जिहड़ा दिहाड़ा लंघ के गया है, इस साल का 9 अक्टूबर का महीना जिहड़ा लंघ के गया है, शहीद भाई हरजिंदर सिंह जिंदा, शहीद भाई सुखदेव सिंह सुखा जी की बरसी, नगर गदली मनाई जाती है, दास का नगर गदली है। मैं उस समय स्टेज पर मौजूद सी, जिहड़े रोटियां सेकण वाले चार चफेरे आके भाई गुरबख्श सिंह दे बैठे ने ना, ये 5 मिनट भाई गुरबख्श सिंह नूं स्टेज ते टाइम नहीं सी दिंदे, ये नहीं सी टाइम दिंदे, सारा दिन भाई गुरबख्श सिंह खालसा कितें जाके तुसीं पुछ लिओ, सारा दिन भाई गुरबख्श सिंह खालसा स्टेज ते बैठा रहा। ते मैं बलवंत सिंह गोपाले नूं गाह होके आख्या वो 5 मिनट का समा दे दिओ, हरियाणे तों आया है शहीदां दी बरसी ते, रब दा वास्ता 3 मिनट ही टाइम दे दो इहनूं। फिर भाई गुरबख्श सिंह नूं गुरमुख प्यारे समाप्ति ते टाइम दिता। पंथक आगू उस वक्त स्टेज ते मौजूद सन। भाई गुरबख्श सिंह ने शहीद भाई हरजिंदर सिंह जिंदा जी की बरसी ते, शहीद भाई सुखदेव सिंह सुखा जी की बरसी ते प्रण किया सी, मैं उन्हां सिंघां दी आजादी वास्ते उन्हां सिंघां दी रिहाई वास्ते 14 नवंबर नूं मैं भुखड़ ताल ते बैठांगा। उदों उह उत्थे वादा करके आया सी संगत विच, ते किसी ने बॉदर नहीं सी कीता जिहड़े स्टेज ते पंथक आगू बैठे सन। ये टुटा जिहा पजामा कुर्ता पाया है, ये इन्ना कर सकदा भुखड़ ताल रख सकदा? वो इन्ना हजारा एक दिन भुखड़ ताल ते बैठ जांदा है, सेंटर गौरमेंट नूं भाजना पै जांदियां ने, वो साडा गुरमुख प्यारा 41वां देना है, 41वां देना है भाई गुरबख्श सिंह दा, साडी सरकार दी कण ते जू नहीं सरकी अजे तक, मेघना पा के दुध देण दी न्याई कम कर रहे जी। प्यारे ओ गुरमुख प्यारे सूरमे दा साथ लो, किवें साथ देना है? उन्हें आख्या एक जपजी साहब दा पाठ उन्हां सिंघां दी रिहाई वास्ते हर गुरमुख प्यारा अपने नितनेम तो इलावा करे। मैं अजे तक अम साहब नहीं पहुंचा, पर सच जाणो श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज की हजूरी में बैठा है, महाराज सच्चे पातशाह हाजर नाजर ने, संगत में बैठा है। मैं हर वक्त अरदास करदा सच्चे पातशाह कृपा करके ते पंथ दियां ये मंगा मनिया जान, ते एडा सूरबीर सानू पंथ नूं एक होर मिल जावे। आखो प्यार नाल सतनाम श्री वाहे। ओनी सानू शहादत की जरूरत नहीं भाई गुरबख्श सिंह की, शहादत बड़िया दे चुके हैं, ऐसे सूरबीर की सानू शरीर की जरूरत है, पंथ नूं ओहदी जरूरत है, पंथ की अगवाई करन वाला आने वाले समय दे विच रहो। विचार प्यारे हो, इत्थे चरखियां दे नाल आजादियां नहीं आईयां, इत्थे शहादतां दे दौर चले ते फिर आजादियां। कहिंदे 3 दुकानां लाईयां गईयां, साहिबजादियां नूं छड दित्ता, सुच्चा आनंद कहण लगा जे ते मठियाई नूं खड़ौलियां नूं हत्थ पाउणगे बेशक छड दिओ, पर साहिबजादियां ने भज के जा के नेज